माफियाओं का संरक्षण सरकार देना बंद करे। हर आदमी जानता है कोडीन जहर है और जहर पिलाया जा रहा है। पूरी भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं ने चंदा खाया है। क्या लग रहा है सरकार झूठ बोल रही है? सरकार झूठ बोलती है, पूरे दिन झूठ बोलती है। अजय बिष्ट आए हैं, भ्रष्टाचार लाए हैं। भ्रष्टाचार में सरकार लिप्त है 9 साल से। उसमें लेट कर रहे हैं। जो भी माफिया है उनके खिलाफ कार्रवाई करी जाए, बुलडोजर चलाया जाए। उत्तर प्रदेश विधानसभा का शीतकालीन सत्र का आज दूसरा दिन है। 3 दिन का ये सत्र है, 2 दिन बचा है। इन 2 दिन में 10 घंटे वंदे मातरम पर भी चर्चा होगी और इन्हीं 2 दिन में अनुपूरक बजट भी पेश होगा। उससे पहले दूसरा दिन की शुरुआत समाजवादी पार्टी के धरना प्रदर्शन से हुई। समाजवादी पार्टी के विधायकों ने विधानसभा के बाहर चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा पर बैठ करके और कोडीन कफ सिरप को लेकर के प्रदर्शन किया, सरकार को घेरने का प्रयास किया। सदन में पहुंचे, तख्ती बैनर लेकर आए थे। कोडीन कफ सिरप को लेकर के विपक्ष सत्ता को घेरने के लिए लगातार माहौल बना रहा है। तो आज सदन में भी कोडीन कफ सिरप को लेकर के समाजवादी पार्टी अपनी बात रखने के लिए वहां पर दमदारी से मौजूद है। वहीं सत्ता पक्ष की तरफ से लगातार खासकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से कहा जा रहा है कि अब तक कोडीन कफ सिरप मामले में जो कार्रवाई हुई है उसमें समाजवादी पार्टी के नेताओं का हाथ है। अब आगे है कि जब जांच होगी तो दूध का दूध और पानी का पानी होगा। कफ सिरप का माफिया कौन है, इसको लेकर के यूपी विधानसभा में सत्ता और विपक्ष में सियासी जंग जारी है। तो आइए समाजवादी पार्टी के जो विधायक धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उनसे बात कर लेते हैं। कोडीन माफियाओं को गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करो। तो पकड़ लेना, बुलडोजर चला दो ना उनके ऊपर। माननीय अखिलेश यादव जी ने स्पष्ट कर दिया कि उनको गिरफ्तार करो, पकड़ के जेल भेज दो उनको। क्या लग रहा है सरकार झूठ बोल रही है? सरकार झूठ बोलती है, पूरे दिन झूठ बोलती है। कोडीन माफियाओं को गिरफ्तार करो। ये तमाम देश की सरकार कह रही है कि वो सब समाजवादी पार्टी के ये सब झूठ बोल रहे हैं, ये चोर हैं। अजय बिष्ट आए हैं, भ्रष्टाचार लाए हैं। अजय बिष्ट आए हैं, भ्रष्टाचार लाए हैं और 9 साल से निरंतर भ्रष्टाचार में सरकार लिप्त है 9 साल से। अजय बिष्ट आए हैं, भ्रष्टाचार लाए हैं। तमाम देश जान रहा है, प्रदेश जान रहा है, तमाम कफ सिरप के नाम पर कोडीन पिलाकर जहर पिला दिया। उसकी तो हम कार्रवाई करने की मांग कर रहे हैं और चाहते हैं कि माफियाओं का संरक्षण सरकार देना बंद करे, उनको उनके खिलाफ बुलडोजर चलाया जाए, कार्रवाई की जाए, गिरफ्तार किया जाए, देश प्रदेश को मैसेज दिया जाए। तमाम मौतें हो गई और देखिए आप, पूरा चिकित्सा व्यवस्थाएं खत्म हो चुकी हैं। हर आदमी जानता है कोडीन जहर है और जहर पिलाया जा रहा है। हम लोग चाहते हैं उनको गिरफ्तार किया जाए और जेल भेजा जाए। आपकी मांग ठीक है, लेकिन मुख्यमंत्री ने खुद कहा है कि उसमें समाजवादी पार्टी नेता जांच की जा रही है। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अखिलेश यादव साहब ने ये कहा है, जांच कराकर क्यों उसमें लेट कर रहे हैं। जो भी माफिया है उनके खिलाफ कार्रवाई करी जाए, बुलडोजर चलाया जाए। जिस भी स्तर का कोई भी इंसान उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई क्यों सरकार नहीं कर रही है। अगर वो भी मिलेंगे तो उनको भी आपके पास तक लाने का काम करेंगे। बताइए, लेकिन बजट पेश होना है, क्या अगर चलेगी या नहीं, अगर ये इन पर कार्रवाई करना चाहें तो आप कार्रवाई कर दें, लेकिन हल्के पल्के मुकदमे लगाकर इनकी मदद की जा रही है। मोटा चंदा इन लोगों ने खाया है और जो मोटा चंदा खाया है उसको कहीं ना कहीं पूरी भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं ने चंदा खाया है। और बनारस जो प्रधानमंत्री जी का संसदीय क्षेत्र है उसमें ये पूरा कारोबार भला भूला है और इसी कारोबार के मार्फत ये पूरे देश में और विदेशों तक फैला है। इसके नाम बताइए ना, नाम लेने में क्या समस्या है? माफिया तो वीडियो आपने देखी होगी। ये सत्ता संरक्षित माफिया है, माफिया जिनको सरकार बचा रही है। वो बचाने का जो काम कर रही है सरकार, ऐसे लोगों पर सरकार कार्रवाई करे। नहीं, ये भाजपा के पूरे पैसा पहुंचा, सरकार के बड़े लोगों तक पैसा पहुंचा। अतुल जी कौन से फोटो नहीं दिख रहा, फोटो देखिए। ये हाफ वाले लोग, ये जो अभी अखिलेश यादव जी की फोटो दिखा रहे थे, ये अखिलेश यादव जी की फोटो दिखा रहे थे। इनकी फोटो देखिए आप। और ये ब्रजेश पाठक स्वास्थ्य मंत्री जो लगातार भ्रष्टाचार के खंड में डूबे हुए हैं और ये भ्रष्टाचार का ऐसा काला कारनामा जो इनके सिर चढ़ा हुआ है। हम पूछना चाहते हैं कि जब अखिलेश यादव जी की फोटो दिखा रहे थे, अखिलेश यादव जी ने साफ कर दिया कि इनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए।
और बुलडोजर चलना चाहिए। हम चाहते हैं कि बुलडोजर की कार्रवाई हो। ये इनके राष्ट्रीय महामंत्री हैं। 200 करोड़ की ईडी ने संपत्ति जब्त की है, लेकिन सरकार की हीला हवाली के कारण ये विभोर सिंह और विशाल सिंह, विभोर राणा और विशाल सिंह दोनों को जमानत मिल गई। कौन है इसमें सम्मिलित? इसमें सम्मिलित भारतीय जनता पार्टी का पूरा कुनबा है, लेकर मुख्यमंत्री कार्यालय से लेकर एसपीएफ से, और सारे बड़े लोग शामिल हैं। मेरा खुद का क्वेश्चन लगा हुआ है इसमें, मैं उस क्वेश्चन पर भी आज जरूर सवाल पूछूंगा। कोडीन का नियम 56 के तहत उठाना भी है, उसकी चर्चा की मांग करेगी समाजवादी पार्टी। और हम कहना चाहते हैं, ये घर देखिए, घर, ये आलीशान घर, अभी ये पीछे करो, ये आलीशान घर जिसकी तस्वीरें कुछ समय पहले आई थी आलोक सिंह का, ये वही कोडीन माफिया है। आलोक सिंह, ये वही कोडीन माफिया है आलोक सिंह, जिसके घर पर अभी बुलडोजर नहीं पहुंचा। बुलडोजर खो गया कहीं, अभी बुलडोजर खो गया कहीं। इसका जो ड्राइवर है बुलडोजर का, अभी बताते हैं, बुलडोजर का जो ड्राइवर है वो कोडीन नसीब की पीकर सो गया है। तेल की अगर कमी पड़ गई हो, ड्राइवर ना हो सरकार के पास, तो समाजवादी पार्टी के लोग ड्राइवर भेज देंगे। ये तो रहा। और ये देखिए, ये कौन सी है फायर? ये किस माफिया के पास थी? अभी कौन जश्न मना रहा था? ये पूछिए ना। ये मैं कह रहा हूँ, माफिया, सरकार के संरक्षित माफिया लगातार काम करते हैं, और एक व्यक्ति नहीं है, लगातार। हम चाहते हैं इनके घरों के ऊपर बुलडोजर पड़े और बुलडोजर चलना चाहिए। तो ये समाजवादी पार्टी के विधायक थे, जिनका साफ तौर से कहना है कि सरकार झूठ बोल रही है। कोडीन कफ सिरप में सरकार जांच कराए और जो दोषी हैं उन पर बुलडोजर चलाए। अगर समाजवादी पार्टी के भी कोई दोषी सरकार को नजर आ रहे हैं तो उस पर भी कार्रवाई करें। कोडीन कफ सिरप का जो मामला है वो बेहद गंभीर है, क्योंकि इसमें तमाम सारे मासूमों की जान गई है। तो कोडीन कफ सिरप को लेकर के समाजवादी पार्टी लगातार सत्ता पक्ष को घेरने के लिए लगातार माहौल बना रही है। रंजीत यादव, लोकमत हिंदी, लखनऊ।